10 क्यूबिक फीट का साइज माशाल्लाह। ये आप देखें, इसका कलर देखें, ये ग्लास डोर है और स्मार्ट इन्वर्टर सीरीज है। अच्छा, इसकी सबसे बड़ी खूबी पता है क्या कि ये आपका एक दिन में एक यूनिट यानी 24 घंटे में एक यूनिट। आप अंदर से देखें इसको, ये गुंजाइश देखें इसकी। ये फैमिली के जो 8 से 10 मेंबर्स होते हैं उनके लिए हमें टच वाला चाहिए, तो ये देखें टच के अंदर ये मॉडल दिया हुआ है। इसका मॉडल नंबर कहलाता है 9191 और ये 16 क्यूबिक फीट के साइज में दस्तयाब है इस वक्त। ये आप देख सकते हैं अंदर से व्हाइट कलर में आपको ये नया मॉडल इंट्रोड्यूस हुआ है। ये अगर आप लेते हैं 20 क्यूबिक फीट के साइज में तो ये आपको मिल जाएगा 1,35,000 रुपए का। 20 क्यूबिक फीट जी आपकी जो कूलिंग है थोड़ी सी मध्यम हो जाती है, यानी थोड़ी सी कम हो जाती है। तो इसके अंदर ये स्पेशल देखें एक बटन दिया हुआ है चिल्ड कूलिंग के लिए, ये दिखाइए नाजरीन को। अच्छा, ये चिल्ड कूलिंग का बटन है, इसको जब आप ऑन कर देंगे तो इसकी जो कूलिंग है वो दोबारा बरकरार। रफीक भाई, वालेकुम अस्सलाम। रफीक भाई ये बताएं फ्रिज के ऊपर क्या ऑफर लेकर आ गए? सर फ्रिज की अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास, आपने शायद आपकी पुरानी वीडियो पे भी मैंने बड़े काफ़ी कमेंट्स आए थे कि आपके रेट जो हैं वो मार्केट में अल्हम्दुलिल्लाह सबसे अच्छे होते हैं और कम होते हैं। तो आज मैं आपको नए मॉडल स्मार्ट इन्वर्टर सीरीज़ में जो मॉडल आए हैं, बिल्कुल आप समझ लें 10 क्यूबिक से लेके और 14 क्यूबिक फीट तक के, सबसे पहले मैं आपको वो दिखाऊंगा। उसके बाद मेरे पास और मुकम्मल वैरायटी है वो भी आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहले शुरू करते हैं 10 क्यूबिक फीट के स्मार्ट इन्वर्टर से। चलें बस शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अय्याका नाबुदु व अय्याका नस्तईन। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा हायर के जो स्मार्ट इन्वर्टर की मुकम्मल रेंज आई है, सबसे पहले आपको वो दिखाऊंगा। ये है 10 क्यूबिक फीट का साइज माशाल्लाह। ये आप देखें, इसका कलर देखें, ये ग्लास डोर है और स्मार्ट इन्वर्टर सीरीज है। अच्छा, इसकी सबसे बड़ी खूबी पता है क्या कि ये आपका एक दिन में एक यूनिट यानी 24 घंटे में एक यूनिट इस्तेमाल करेगा बिजली का। जी सर, ये देखें माशाल्लाह, अंदर से ये गिलास शेल्फ के साथ है और ये ड्यूडोराइजर फैन इसके अंदर देखें वो दिया हुआ है नीचे। नाजरीन को दिखाइए, ये फैन आप देख रहे हैं, ये इसलिए होता है कि अगर आपने यहाँ दूध रख दिया या सालन रख दिया तो इसकी स्मेल जो आपस में मेल्ट नहीं करेगी, यानी मिक्स नहीं होगी, ठीक है। और इसके अंदर एक चीज़ जो सबसे बड़ी खूबी ये है कि अगर मिसाल के तौर पे गर्मी की शिद्दत थोड़ी सी 45 से ऊपर चली जाती है तो बाद औक़ात ऐसा होता है कि जी आपकी जो कूलिंग है थोड़ी सी मध्यम हो जाती है, यानी थोड़ी सी कम हो जाती है। तो इसके अंदर ये स्पेशल देखें एक बटन दिया हुआ है चिल्ड कूलिंग के लिए, ये दिखाइए नाजरीन को। अच्छा, ये चिल्ड कूलिंग का बटन है, इसको जब आप ऑन कर देंगे तो इसकी जो कूलिंग है वो दोबारा बरकरार रहेगी, ठीक है। अच्छा, अब इसकी अगर हम प्राइस की बात करें सर, तो इसके जो ओरिजिनल प्राइस थे वो हैं 83,000, लेकिन डिस्काउंट करने के बाद ये मैं आपको दूंगा 79,000 का। अच्छा नाजरीन, इसके बाद हम आते हैं 12 क्यूबिक फीट का साइज। देखिए 12 क्यूबिक फीट का साइज माशाल्लाह, ये आप अंदर से देखें इसको, ये गुंजाइश देखें इसकी। ये फैमिली के जो 8 से 10 मेंबर्स होते हैं उनके लिए होता है और इसके अंदर भी सेम फीचर्स हैं। अच्छा, इसकी वारंटी की अगर हम बात करते हैं ना, तो वारंटी आपको मिलेगी 10 साल कंप्रेसर की और 3 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की वारंटी और 1 साल अदर पार्ट्स की। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें सर, तो ओरिजिनल प्राइस इसके हैं 88,000, डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 83,000 का। इसके बाद अगर हम आते हैं 13 क्यूबिक फीट के वाइड बॉडी में, देखें नाजरीन, ये 13 क्यूबिक फीट का वाइड बॉडी की है, आपको नज़र आ रहा है कि ये चौड़ाई में है। अगर इसकी हम प्राइस की बात करें तो इसके जो प्राइस आपको मिलेंगे सर वो पड़ेगा 93,000 का। इसके बाद अगर हम 14 क्यूबिक फीट की बात करें तो ये देखें, ये 14 क्यूबिक फीट का साइज है, ये देखें माशाल्लाह। ये फैमिली के जो 10 से 12 अफराद होते हैं ये उनके लिए होता है और इसकी भी वारंटी आपको सेम मिलेगी, 10 साल कंप्रेसर की, 3 साल इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की और 1 साल अदर पार्ट्स की। इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो 99,000 इसके ओरिजिनल प्राइस हैं, डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 96,000 का। इसके बाद अगर आप कहते हैं कि जी हमें नॉन इन्वर्टर में चाहिए, मेटेलिक शीट में चाहिए, तो आप ये देख सकते हैं नाजरीन, ये 14 क्यूबिक फीट का साइज है और इसके अंदर जो शेल्फ आपको मिलेंगे वो जाली वाले मिलेंगे। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो सर इसके प्राइस ओरिजिनल जो है वो है 92,000, लेकिन डिस्काउंट के बाद ये मैं आपको दूंगा सिर्फ और सिर्फ 87,000 का। सर ये है डॉलेंस का 20 क्यूबिक फीट का साइज, जिसको हम कहते हैं जंबो साइज। ये है इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के साथ एवांते प्लस, ठीक है। अगर आप इसको अंदर से खोल के देखें नाजरीन तो ये देखें माशाल्लाह, इसका फ्रीजर का साइज देखें, फिर नीचे का साइज देखें आप माशाल्लाह। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें सर तो ये ओरिजिनल प्राइस इसकी जो है वो 1,37,000 रुपए है, डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 1,33,000 रुपए का। और ये नाजरीन
व्हाइट कलर में आपको ये नया मॉडल इंट्रोड्यूस हुआ है। ये अगर आप लेते हैं 20 क्यूबिक फीट के साइज में तो ये आपको मिल जाएगा 1,35,000 रुपए का। 20 क्यूबिक फीट का साइज है ये। फिर हम आते हैं पैल की तरफ। ये पैल का इन्वर्ट्रॉन है। ये देखिए इन्वर्टर है, अल्ट्रा इन्वर्टर लिखा हुआ है। ठीक है नाज़रीन। अच्छा, इसकी स्टार्ट रेट 100 वोल्ट से जो है इसका स्टार्ट लेता ही है और सेव अप टू 5,000 ईयरली। 5,000 रुपए आपकी सालाना बचत है। ये अंदर से भी नाज़रीन को दिखाइए। ये है इन्वर्टर सीरीज में। अगर प्राइस की हम इसकी बात करते हैं सर, ये ओरिजिनल प्राइस इसकी जो है 1,26,000 रुपए। डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 1,18,000 रुपए का। इसी में अगर आप कहते हैं कि जी हमें इन्वर्टर नहीं नॉन इन्वर्टर चाहिए तो माशाल्लाह ये देखें नॉन इन्वर्टर भी है। ये देखें आप, ये नॉन इन्वर्टर, ये नॉन इन्वर्टर है। ये अगर आप लेंगे तो इसके ओरिजिनल प्राइस जो है वो 1,18,000 रुपए। डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 1,12,000 रुपए का। इसके बाद हम इससे एक साइज छोटे पे आते हैं तो ये देखें नाज़रीन, ये कितने क्यूबिक फीट कहलाता है? ये 18 कहलाता है। इसकी अगर हम प्राइस की बात करें सर तो ओरिजिनल प्राइस जो है वो इसके हैं 1,12,000 रुपए। डिस्काउंट के बाद ये मैं आपको दूंगा 1,08,000 रुपए का। इसके बाद इससे एक साइज छोटा ये है, ये आप देख सकते हैं 16 क्यूबिक फीट का साइज है ये 16 क्यूबिक फीट। ये 16 क्यूबिक है। प्राइस की अगर हम इसकी बात करते हैं सर, ओरिजिनल प्राइस जो है इसके वो है 1,10,000 रुपए। डिस्काउंट के बाद ये आपको पड़ेगा 1,02,000 रुपए का। फिर हम आते हैं एवांते प्लस डॉलेंस की तरफ। एवांते प्लस डॉलेंस, ठीक है, ये 18 क्यूबिक फीट का साइज है और ये है अंदर से नाज़रीन को दिखाइए। और इसकी जो प्राइस है सर वो आपको मिलेगा 1,18,000 रुपए का। इसके बाद ये जो लोग कहते हैं कि यार हमें टच वाला चाहिए तो ये देखें टच के अंदर ये मॉडल दिया हुआ है। इसका मॉडल नंबर कहलाता है 9191 और ये 16 क्यूबिक फीट के साइज में दस्तयाब है इस वक्त। ये आप देख सकते हैं अंदर से भी। अगर हम इसकी प्राइस की बात करें सर तो ये आपको मिलेगा 1,21,000 रुपए का। फिर हम आते हैं नॉन इन्वर्टर में 14 क्यूबिक फीट के साइज में। तो ये देखें नाज़रीन, ग्लास डोर सीरीज में आपको मिलेगा ये। अच्छा, ये नॉन इन्वर्टर, ये नॉन इन्वर्टर ग्लास डोर 14 क्यूबिक फीट का साइज है। प्राइस इसकी है ओरिजिनल 1,01,000। डिस्काउंट के बाद ये पड़ेगा आपको 97,000 का। और आप कहते हैं कि नहीं मुझे ग्लास डोर नहीं चाहिए, मुझे मेटेलिक शीट में चाहिए, तो ये नाज़रीन नया मॉडल लॉन्च हुआ है। ये आप देख सकते हैं एम क्रोम के नाम से। ये देखें माशाल्लाह, अंदर से देखें आप इसको। इसके जो ओरिजिनल प्राइस हैं वो है सर 92,000 रुपए, लेकिन डिस्काउंट के बाद ये मैं आपको दूंगा सिर्फ और सिर्फ 88,000 का। अगर इससे एक साइज छोटे में आते हैं कि जी हमारी फैमिली जो है वो थोड़ी सी छोटी है, यानी 5 से 6 अफराद हैं या 7 अफराद हैं, तो उसके लिए देखें ये 13 क्यूबिक फीट का साइज है। ये 13 क्यूबिक, ये 13 क्यूबिक का साइज। इसके प्राइस क्या है? इसके प्राइस ओरिजिनल जो है 88,000 है। डिस्काउंट के बाद ये पड़ेगा आपको 82,000 का। एड्रेस ये है कि जब आप मेन रीगल की तरफ से आएंगे तो थोड़ा सा आगे आने के बाद आपको पहला सिग्नल नजर आएगा। सिग्नल से आपने उल्टे हाथ से मुड़ना है। ये रोड कहलाता है अब्दुल हारून रोड, जो आगे जाके मोबाइल मार्केट की तरफ निकलता है। जब आपने जैसे ही लेफ्ट टर्न किया आपको सामने चर्च बना हुआ नजर आएगा। चर्च के सामने वाली पट्टी पे आप देखेंगे पूरी मार्केट बनी हुई है ब्यूटी हाउस के नाम पे। उसमें शॉप नंबर 20 ब्यूटी हाउस, अब्दुल हारून रोड, सदर कराची, मुनव्वर इलेक्ट्रॉनिक्स। कॉन्टैक्ट नंबर आप नोट कर लीजिए 0333066922 मोहम्मद रफीक। और नाजरीन मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, एक दरख्वास्त करता हूँ कि जब आप दुकान पर तशरीफ लाएँ तो आप कहिए मुझे रफीक भाई से मिलना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो, जिसमें हमने आपके साथ जो है फ्रिज के प्राइस वगैरह शेयर किए, उसके फीचर्स वगैरह आपको दिखाए। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो पे, नई जगह पे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।